सीरियल धमाकों से दहला जयपुर। टैंकर ने एलपीजी सिलेंडर भरे ट्रक को ठोका। विस्फोट के बाद लगी भीषण आग। एक युवक जिंदा जला, 4 झुलसे। हिमाचल के बिलासपुर में पहाड़ से बस पर गिरा मलबा। हादसे में अब तक 18 लोगों की मौत, कई घायल। पीएम मोदी ने जताया दुख। एमपी राजस्थान में कफ सिरप से अब तक 23 बच्चों की मौत। एमपी, राजस्थान, केरल, तमिलनाडु और पंजाब में कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप बैन। पीएम मोदी आज इंडिया मोबाइल कांग्रेस का करेंगे उद्घाटन। दोपहर बाद नवी मुंबई एयरपोर्ट का भी होगा इनॉग्रेशन। मुंबई वन मोबाइल ऐप की भी होगी लॉन्चिंग। वायुसेना का 93वां स्थापना दिवस आज। हिंडन एयरबेस पर वायु सैनिकों की परेड। 9 नवंबर को गुवाहाटी में गरजेंगे राफेल, सुखोई 30 और जैगुआर फाइटर प्लेन।